हेलो एवरीवन, वेलकम बैक इन माय चैनल इन वीके फैशन। सो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ भी होंगे। सो गर्ल्स, आज मैं फिर से आपके लिए एक नया वीडियो लेके आई हूँ। आज के वीडियो में मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही प्यारे एंड सिंपल बोट नेक ब्लाउज के डिज़ाइन, जो कि आप डेली वेयर भी यूज़ कर सकते हैं, पार्टी वेयर भी यूज़ कर सकते हैं और हर किसी छोटे मोटे फंक्शंस में भी आप ऐसे ब्लाउज़ के डिज़ाइंस आप वियर कर सकते हैं, जो कि बहुत ही सिंपल डिज़ाइंस है। आई होप आप लोगों के डिज़ाइंस बहुत पसंद आने वाली है, इसलिए गर्ल्स वीडियो को विदाउट स्किप करते हुए पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो गर्ल्स, इस वीडियो में मैंने ज़्यादातर फ्रंट एंड बैक दोनों साइड के नेक के डिज़ाइंस आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। कुछ सिंपल डिज़ाइंस भी है, कुछ पार्टी वेयर डिज़ाइंस भी है, जैसे कि आप लोग देख ही रहे हैं। आप ऐसे डिज़ाइंस जो है बनारसी सिल्क साड़ी में या फिर कॉटन की साड़ी में बोट नेक ब्लाउज के डिज़ाइंस बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं। ये आप ऑफिशियली भी यूज़ कर सकते हैं और पार्टी वेयर भी यूज़ कर सकते हैं। सो गर्ल्स, ये सारे न्यू डिज़ाइंस बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है और सिंपल भी है, इसलिए न्यू आइडियाज़ आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सो गर्ल्स, अगर आपको इसमें से एक भी डिज़ाइन पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जो मेरे चैनल पे नए हैं सो प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, ताकि आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको टाइम पे मिलती रहे। सो गर्ल्स, ऐसी जो डिज़ाइंस रहती है ज़्यादातर कॉन्ट्रास्ट साड़ी विथ ब्लाउज के साथ बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं। अगर आपकी साड़ी मैचिंग है तो भी आप ये डिज़ाइंस ट्राई कर सकते हैं। अगर कॉन्ट्रास्ट में है तो वो बहुत और अलग और हटके भी दिखते हैं बोट नेक के ब्लाउज के डिज़ाइन, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी चल रहा है। मैंने इसमें बहुत ही ज़्यादा न्यू सिंपल डिज़ाइंस आप लोगों के साथ शेयर किए हैं, ताकि ये डिज़ाइंस आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आप स्टिच करना जानते हो तो आप ऐसे न्यू डिज़ाइंस आप उस पर ट्राई कीजिए। गर्ल्स, आप वीडियो को पूरा देखिए और मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए फैशन ट्रेंड के साथ, कुछ और नए वीडियोस के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और अपनी फैमिली का भी ख्याल रखिए। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू फॉर वॉचिंग।